हेलो माय डियर स्टूडेंट्स। आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है क्योंकि आज हम लाए हैं आपके लिए वॉवेल ए का प्रोनाउंसिएशन कैसे करें। प्राय हम इंग्लिश वर्ड्स के उच्चारण में अपनी हिंदी जैसे रूल्स फिट करते हैं और फिर चक्कर में पड़ जाते हैं कि ए को हम अ बोलें, आ बोलें अथवा ए बोलें। जैसे हम देखते हैं एब्यूज में ए, एलियन में ए, ऑलमोस्ट में ओ, आर्म में आ, अरम में अ का उच्चारण करते हैं। इन सभी समस्याओं को समझने के लिए हम आपके लिए कुछ रूल्स बताते हैं जो आपके उच्चारण को शुद्ध कराएंगे। फिर भी ये रूल्स 100% सत्यता का दावा नहीं करते क्योंकि इंग्लिश लैंग्वेज में अपवाद बहुत है। नियम नंबर 1, दो व्यंजनों के बीच में यदि ए हो तब ए का उच्चारण करेंगे। जैसे बैट, RAT, रैट, दो मात्रा होंगी, ए का उच्चारण होगा। CHAT, चैट, मैट, कैट। नियम नंबर 2, यदि ए के बाद आर आए तब ए को आ बोलें। जैसे CAR, कार, BAR, बार, PAR के पार्क, सार्क, डार्क। ए से पहले कोई वॉवेल AEIOU न हो। नियम नंबर 3, ए के बाद एक लेटर जो कि व्यंजन हो उसको छोड़कर ई हो तब ए का उच्चारण करते हैं। इसकी एक मात्रा होती है। जैसे हम बोलेंगे RATE, यहाँ पर ए और इधर ई, तब ए की मात्रा हो जाएगी रेट। GATE, गेट, LATE, लेट, गेम, नेम, सेम। नियम नंबर 4, किसी शब्द के अंत में AR, अर पढ़ेंगे, AL, अल पढ़ेंगे, AN, अन पढ़ेंगे। जैसे रेगुलर, मार्शल, इंडियन, अर्बन। नियम नंबर 5, यदि ए के स्थान के बाद यू हो तब औ का उच्चारण करते हैं। जैसे ऑथर, ऑटो, ऑटोमेटिक। बहुत से रूल्स हैं लेकिन कुछ अपवाद हैं। यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, अपने चैनल को सब्सक्राइब करना जिससे अगला वीडियो आप तक पहुंच सके। थैंक यू।